वेलकम बैक टू माय मोटो ब्लॉगिंग वीडियो। ओके गाइस, तो मैं पहुंच चुका हूँ ऑटो माइलेज में गाड़ी कुछ है ना हाँ। तो उसका मैग्नेट हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय मोटो ब्लॉगिंग वीडियो। हाँ जी, मैं मोटो ब्लॉगिंग वीडियो बोल रहा हूँ बिकॉज मेरा ये चैनल नहीं है। मैं सिर्फ अभी जूम लिया था एंड उसमें इश्यूज़ आ रहे हैं। इसके लिए मैं अभी जा रहा हूँ सर्विस सेंटर। आपको वहाँ बताऊँगा कि क्या कैसे इशू हुआ था सब। तब तक ये देखिए हमारी जूम रेडी टू गो। चलिए। ओके गाइस, तो मैं पहुंच चुका हूँ ऑटो माइल शोरूम। मेरा फ्रंट व्हील यहाँ आ जा रहा है हीरो का, तो मैं यहाँ पे आया हूँ। मैं आपको दिखा देता हूँ। वो देखिए ऑटो माइल जहाँ से मैंने परचेज़ किया था, तो मैं वहाँ पे जाके इनको पूछता हूँ कि क्या इशू है, चेक करवा देता हूँ। चलिए देखते हैं क्या बोलते हैं। मेरा टेस्टिंग हो गया है स्कूटी का। इन्होंने टेस्ट किया एंड बोला कि ग्रीसिंग का प्रॉब्लम है, आप सर्विस में डाल दो तो पता चल जाएगा। देखिए मैं अभी हीरो के शोरूम के बाहर ही खड़ा हूँ, तो फिर देखते हैं। अभी 2-3 दिन में सर्विसिंग के लिए जाऊँगा, तो वहाँ का भी वीडियो बना के आप लोग को बता दूँगा। तब तक के लिए देखते हैं क्या होता है। चलिए। ओके दोस्तों, वेलकम बैक। तो आज मैं जा रहा हूँ मेरी जूम का सर्विसिंग के लिए। मैंने ये पैनल उसका ले लिया है। मैं जा रहा हूँ। आपको जैसे पता होगा कि उसका व्हील वोबल हो रहा था, मतलब स्टेडी नहीं हो रहा था, साइड टू साइड जा रहा था उसका फ्रंट व्हील। ये है मेरी जूम। तो फिर आज मैं कराने जा रहा हूँ इसका सर्विसिंग। देखते हैं, मैं उसको इश्यूज़ बताऊँगा, देखते हैं वो क्या बोलता है। और मैं उसको ये भी बताऊँगा जो ब्रेक वायर होल्ड करता है उसका, आपको दिखा देता हूँ। ये वाला जो निकला था, ये भी मैं उसको बता दूंगा कि इसको स्टील का लगाओ। देखता हूँ वो क्या बोलता है। तो चलिए मिलते हैं सर्विस स्टेशन। चलिए आज फाइनली इसका सर्विसिंग कराते हैं, इसका भी अलाइनमेंट करवाते हैं, देखते हैं। ओके गाइस, तो फाइनली हम पहुँच चुके हैं हीरो के शोरूम में। आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ऑटो माइल्स का ये शोरूम है सर। ओके फ्रेंड्स, तो मैंने मेरा जूम दे दिया है सर्विसिंग के लिए। यहाँ पे इन्होंने मुझे एक बिल बना के दिया। इसका एस्टीमेट कॉस्ट मुझे 650 बोला, जिसमें गियर ऑयल, ड्रेन ऑयल, स्पार्क प्लग, ब्रेक क्लीनिंग वो सब कर देंगे। और जो हैंडल बुबल हो रहा था उसका इन्होंने बोला कि फ्री ऑफ कॉस्ट कर देंगे। वो तो ऑब्वियसली करना ही था, मेरी गलती थोड़ी है उसमें। और जो नीचे का रबर निकला था वो इन्होंने बोला स्टील का डालने का ट्राई करूँगा मैं। तो फिर देखते हैं क्या करते हैं। मैं ये बिल आपको बाद में दिखा दूँगा, अभी यहाँ पे दिखाई नहीं देगा दूर पे। इसके लिए मैं बाद में जब कल पिक करने आऊँगा तो मैं आपको बता दूँगा प्रॉपर क्या कैसे हुआ। तो फिर चलिए ठीक है, ये मेरी तरफ से अपडेट था आप लोगों के लिए। बाकी कल देखते हैं क्या होता है। अभी मैं चला कर, बाय बाय। ओके गाइस, तो मैं फाइनली आ गया हूँ डिंडोशी मेट्रो स्टेशन। जा रहा हूँ मेरी जूम को पिक करने। आज है 7 अप्रैल, गुड फ्राइडे के दिन ये लोग ने मुझे पिक करने बुलाया है। तो फिर चलिए देखता हूँ, लेता हूँ कैसा है इनका सर्विस, कैसा हुआ है, देख के आपको बताता हूँ मैं। एंड बेस्ट यही रहेगा अगर आप मेट्रो से जाएंगे रिटर्न, तो बेस्ट रहेगा आपके लिए, क्योंकि सबसे फीजेबल ऑप्शन यही रहता है। एंड यार, आप लोग ने वीडियो लाइक नहीं किया पिछला वाला जो मैंने अपलोड किया था, उसमें अभी तक अराउंड 700 व्यूज़ आ गए हैं, बट लाइक्स बहुत कम है यार। उस हिसाब से समझिए 40 लोग लाइक कर रहे हैं। तो फिर ऐसा मत करो यार, आप लोग के लिए इतना इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना रहा हूँ तो एक लाइक तो कर दो उसको। एंड हाँ दोस्तों, एक ज़रूरी बात, मेरे को पिछले वीडियो पे कमेंट्स आए कुछ लोगों के, उनको भी सेम इशू आ रहा था। फ्रंट पैनल रैटलिंग का साउंड, फ्रंट सस्पेंशन बहुत स्टिफ था उनका। उसके बाद जो मैंने रबर का बताया वो तो सभी स्कूटी में
हाँ मुझे लग रहा है ये लोग कहीं वैसे तो नहीं दे रहे जो यूट्यूबर्स को रिव्यू करने के लिए रहता है, वो लोग पूरा खींचते हैं इसको 0 to 60 एक्सेलरेशन टेस्ट, ब्रेकिंग टेस्ट। उसके बाद मुझे लग रहा है कि ये लोग ने वही स्कूटी निकाल के हम लोग को दे दिया। मुझे ऐसा डाउट आ रहा है क्योंकि यार अभी तो लिया है स्कूटी, 1-1.5 महीने में इतना इशू आएगा तो फिर क्या ही बात है हीरो। एंड एक बंदा मुझे पूछ रहा था कि लूँ कि नहीं इसको, कैसा है माइलेज वगैरह। तो माइलेज का मैं बता देता हूँ आपको। मैंने 500 का भरवाया था पेट्रोल एंड मेरा 160 किलोमीटर चला उस पर, उसके बाद रिजर्व पे आ गया। तो उस हिसाब से कैलकुलेट करूँ 5.2 लीटर्स का अगर इसका पेट्रोल टैंक है तो मुझे मिल रहा है अराउंड 40-42 का मिल रहा है। तो ऑब्वियसली कम है, बहुत कम है ये स्कूटी के हिसाब से, 110 सीसी के हिसाब से। अगर ये 125 सीसी स्कूटर होती तो वो बात अलग था। पता नहीं हीरो ने 125 क्यों नहीं निकाला यार, इतने अभी तो आजकल तो सभी 125 सीसी में स्कूटी लॉन्च हो रही है। तो शायद इन्होंने प्राइस कम करने के चक्कर में बिल्ड क्वालिटी और इंजन कैपेसिटी दोनों पे ध्यान नहीं दिया। ये तो फिक्स है क्योंकि जैसे मैंने बोला 1.5 महीने में इतना इश्यूज़ आना ये ज़रा भी अच्छी बात नहीं है। अगर आपको दूसरा कोई लेना है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा, हीरो का डेस्टिनी वाला है, फुल मेटल बॉडी है, वो इससे अ लॉट बेटर होगा लॉन्ग टर्म अगर आपको यूज़ करना है तो। क्योंकि यार मैं तो बहुत अपसेट हूँ इससे। अभी मैंने भी 360 किलोमीटर चलाया, उसके बाद वो व्हील वोबल हो रहा था इतना कि मुझे उसको सर्विस सेंटर में देना ही पड़ा। तो फिर देखता हूँ अभी क्या बोलते हैं लोग। अभी मैं जा रहा हूँ, ऑन द वे हूँ, 2-3 मिनट में पहुँच जाऊँगा। फिर मैं वहाँ पे कोशिश करता हूँ वीडियो बनाने का एंड वो इसमें क्लिप में अटैच कर दूँगा। तो चलिए मिलता हूँ आपसे सर्विस स्टेशन पर। मैं आ गया हूँ ये सर्विस सेंटर। मैंने कल जूम दिया था सर्विस के लिए, हो गया है क्या? मेरे को व्हाट्सएप, हाँ रेड कलर में। वो वोबल क्यों हो रहा था टायर इतना फ्रंट का? हाँ यही है, मैं चला रहा था तो सीधा नहीं जा रहा था, मतलब ऐसे हो रहा था। तो क्यों हो रहा था वो? बता रही है ना, देखो कुछ समझ नहीं रहा है इसमें। आता होगा ना दुनिया भर का तो डाल सर। वॉश पॉलिश, गियर ऑयल, ड्रेन किट, वॉशर प्लग, ओरिंग, इसमें तो कुछ नहीं लिखा है। और ये फर्स्ट सर्विस तो फ्री रहता है ना, तो भी इतना बिल सामान का चार्ज लगता है। तो फर्स्ट सर्विस में क्या इंक्लूड रहता है? ऑयल करेगा और ऑयल वोल डालते सब रहते हैं, वो सबका अलग अलग रहता है। सामान का पैसा रहता है, कंपनी रूल रहता है। मतलब सर्विस में सिर्फ क्लीनिंग वो सब इंक्लूड रहता है? क्लीनिंग व्लीनिंग ये सब रहेगा सिर्फ, और कुछ नहीं, लेबर नहीं लगता। ठीक है, चलो ठीक है। वो इशू ठीक हो क्यों हो रहा था वही मेरे को जानना है, क्योंकि मैं तो ऐसे भी नहीं कि कुछ स्टंट वंट करो या कुछ, तो भी वो झुक गया था, ज़्यादा चला भी नहीं है। वो ऐसा सर मालूम है, खड्डे में गाड़ी घुसता है ना, हाँ। तो जो उसका नट में बोल्ट रहता है ना, थोड़ा लूज हो जाता है। तो मतलब वो व्हील का इशू था कि सस्पेंशन में कुछ हुआ था जिसकी वजह से हो रहा था वो? ऐसे इशू देगा, सस्पेंशन का इतना जल्दी नहीं इशू आएगा, नया नया गाड़ी है ना। नहीं, शायद झुक गया उसके वजह से। उसका कोई इशू नहीं है। जो व्हील का नट रहता है ना, हाँ, वो लूज हो जाएगा, लूज हो जाएगा। लूज़ हो गया था। आज कभी हाँ निकाल, चलो लेते हैं। देखा ना सर, हाँ, नेट लूज हो गया था। कौन सा वाला? ये वाला देखा है ना, खड्डे वड्डे में जाता है ना ज़्यादा, हाँ तो लूज होगा ना, तो गाड़ी में ऐसा ऐसा होता है। हाँ, वही हो रहा था वो। हो गया 70 पे चला रहा हूँ, खुद ही लेन बदल रहा है। मैंने बोला ये ऑटोमेटिक कुछ है क्या? नहीं नहीं नहीं, सही है। तो अभी सही है ना, वापस नहीं होगा ना? अच्छे से टाइट किया है, क्योंकि इतना जल्दी से ये सब लूज़ हो गया इसके लिए। होता है किसी किसी का होता है। और ये इसका लगाया क्यों नीचे, जो वो रबर निकला था उसका? ये लगवाया नहीं है, मैं उनको बोला था। ये जो ब्रेक वायर आ गया है ना, ये हाँ वो ऊपर था ना, मैंने इसी में डाल के दिया था। वो उगन को बोला था मैंने।
उन्होंने बोला था मेटल का डाल दूंगा, कुछ किए नहीं हुए। रहेगा नहीं, इसके लिए नहीं डाले रहेंगे। नेक्स्ट टाइम भी क्या कर देंगे। अरे नेक्स्ट टाइम अभी कब आऊँगा? अभी देखो ना, कुछ हो सकता है क्या? भाई क्या काम किया है, आधा तो किया ही नहीं है। तो मैंने इतना जल्दी सर्विस क्यों करवाया? क्योंकि जैसे आपको पता होगा व्हील वोबल का बहुत इशू हो रहा था इसमें, जिसके वजह से हाईवे पे बहुत रिस्की हो गया था चलाना। मैं टर्न वन ले रहा हूँ तो मेरा बैलेंस काफ़ी जा रहा था, तो इन्होंने वो तो कर दिया ठीक। व्हील अभी काफ़ी सही हो गया है, पहले जितना तो ज़रा भी नहीं है, बहुत स्टेबल हो गया है अभी। एंड मैंने एक और चीज़ देखी इनके शोरूम में कि आपको ध्यान देना पड़ेगा आप जब पिक करने आते हो, क्योंकि मेरे बाजू में एक माइस्ट्रो एज 125 लेके आया था बंदा, उसका इन्होंने स्टैंड का स्क्रू नहीं लगाया था, सर्विस हो गई थी तो। और वो बंदा पूछा क्यों हुआ, क्यों नहीं लगाया है, तो ये लोग ने बोला कि नट नहीं मिल रहा था उसका। तो यार ठीक है, बाद में इन्होंने लगाया, वो लड़का बोला कि नहीं मुझे लगा के चाहिए, तो इन्होंने लगाया, वो बात नहीं है। बट आपको ध्यान देना पड़ेगा जब भी पिक करने आते हो तो, नहीं तो आपका वो काम आधा ही रह जाएगा। मैं भी रबर का देखा तो ये लोग बोलते हैं कि अभी तो सर नहीं है, आप बाद में आइएगा नेक्स्ट सर्विस में। हम नेक्स्ट सर्विस 3000 किलोमीटर पे दिया, 3000 कौन रुकेगा इतना? तो ठीक है, वो बात ठीक है, मैंने करवा लिया था बाद में। एंड इस सर्विसिंग का मुझे 650 एस्टीमेट दिया था, बट 583 रुपीज़ लिया, जिसमें इन्होंने काफ़ी कुछ चेंज किया है, वो मैं आपको दिखा दूँगा एंड में। और क्या है आप कवर करने जैसा? हाँ, डिस्क का इशू आ रहा था कि मतलब मैं पीछे ले रहा था या आगे ले रहा था और इंजन बंद था, अगर मैं ऐसे आपका हाथ से खींचता हूँ उसको तो फ्रंट डिस्क का आवाज़ आ रहा था खींचने का। तो वो भी मैंने इनको बोला था, तो वो भी इन्होंने ठीक कर दिया, अभी इशू नहीं आ रहा वो। बट वही यार, आप लेने से पहले सोच लीजिएगा इसको, क्योंकि नई स्कूटी पे इतना इशू सही नहीं है। आप कोई भी ले सकते हैं, हीरो डेस्टिनी ले लीजिए या कुछ भी ले लीजिए, एंटॉर्क हो गया, सुजुकी एवनिस हो गया, वो भी काफ़ी अच्छा चल रहा है, वो ले लीजिए। एंड बाकी बस इतना ही, मैं आपको घर जाके बताता हूँ कंपनी। ठीक है, चलिए खत्म। ओके फ्रेंड्स, तो ये था मेरा रिव्यू आफ्टर यूजिंग हीरो जूम फॉर 1.5 मंथ्स एंड उसका फर्स्ट सर्विस का एक्सपीरियंस तो काफ़ी अच्छा है। ऑटो माइल्स, गुड सर्विसिंग, बस थोड़ा आप अपने लेबर्स पे ध्यान दीजिए कि वो काम अच्छे से करे, बाकी तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। एंड मैं एक वापस वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा आपको कि ये कैसा था, वापस से वीवोबल हो रहा है क्या, एंड माइलेज वगैरह का मैं सब बताऊंगा आपको। तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए एंड स्टे ट्यून, एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा यार प्लीज़। मैं आपके लिए इतना इन्फॉर्मेशन लगा के आया, तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। एंड चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच।